आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI स्टडी पॉइंट महाराष्ट्र में। आप देख सकते हैं पश्चिम मध्य रेलवे WCR में अप्रेंटिस प्रशिक्षण के लिए अप्रेंटिस भर्ती निकाली गई है। कार्यालय मंडल रेल प्रबंधक कार्मिक विभाग भोपाल में। आप देख सकते हैं 15 फरवरी 2020 से लेकर 15 मार्च 2020 तक आप आवेदन कर सकते हैं। शैक्षणिक एवं तकनीक योग्यता, जिसमें अभ्यर्थी जिन्होंने मान्यता प्राप्त संस्थान से 10वीं या समकक्ष परीक्षा 10+2 परीक्षा प्रणाली में न्यूनतम 50% अंकों के साथ उत्तीर्ण तथा संबंधित ट्रेड में ITI उत्तीर्ण NCVT हो या SCVT हो। आप में से जिनने भी NCVT या SCVT से ITI किया है वो इसमें भाग ले सकते हैं। आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन के लिए 138 जगह निकाली गई है, फिटर के लिए 116 जगह निकाली गई है, वायरमैन के लिए 30, वेल्डर एंड गैस एंड इलेक्ट्रिक में 34, कोपा में 52, कारपेंटर में 28, पेंटर में 30, AC मैकेनिक में 10, मशीनिस्ट में 10, स्टेनोग्राफर हिंदी में 3, स्टेनोग्राफर इंग्लिश में 3, मेसन में 26, ड्राफ्ट्समैन सिविल में 10, सर्वेयर में 8। ऐसी बहुत सारी जगह इसमें निकाली गई है। आप देख सकते हैं आयु सीमा आपको 3 फरवरी 2020 को आवेदक की उम्र 50 वर्ष पूर्ण कर ली हो और 24 से कम उसकी एज हो। बट SC ST वालों को 5 साल का रिजर्वेशन मिल रहा है और OBC को 3 साल का, और जो शारीरिक विकलांग जो है उनको 10 साल की छूट मिल रही है। आवेदन करने के लिए जो शुल्क आपसे लिया जाएगा वो 100 रुपये होगा और पोर्टल शुल्क 70 रुपये GST भुगतान करना होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और विकलांग एवं महिला के लिए कोई फीस नहीं है, कोई शुल्क नहीं देना होगा। आवेदन का तरीका, इच्छुक पात्र स्टूडेंट को www.mponline.government.in वेबसाइट पर होम पेज पर जाकर नागरिक सेवा आवेदन में नवीनतम सूचनाओं पर क्लिक कर आवेदन करना होगा। उसके साथ ही चयन की प्रक्रिया आपको ITI प्लस 10 की जो इंक्लूड करके जो मार्क एंड परसेंटेज निकलते थे इसमें वो नहीं है। आपकी जो भी सिलेक्शन होगा वो 10 की बेसिक पे होगा, 10 बेसिक पे होगा। 10 की जो आपको प्रतिशत मिले होंगे उसके मेरिट आधार पर आपका चयन किया जाएगा। आपको या यदि जो उम्मीदवार उनकी परसेंटेज समान हो तो उनमें उम्र में जो बड़ा होगा उसका सिलेक्शन पहले होगा, या जैसे समझ लो जिनकी एज समान है और परसेंट भी सेम ही है तो उस टाइम पे WCR की जो है वो जो 10वीं कक्षा में जो पहले पास हुआ, जिसने पहले जो ईयर्स में पहले किया उनको पहले लिया जाएगा। यदि अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों की निर्धारित संख्या उपलब्ध न हो तो अनुसूचित जनजाति सीटों के मामले में अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार उपलब्ध ना हो तो अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों द्वारा भरी जाएंगी उनकी सीट। आवेदन करने वाली सभी स्टूडेंट को RDAT भोपाल की वेबसाइट www.apprenticeship.government.in पर अप्लाई करना होगा, जिसका प्रिंट आउट दस्तावेज सत्यापन के समय प्रस्तुत करना होगा। और आपको चिकित्सा परीक्षण जिन आवेदकों का दस्तावेज सत्यापन हेतु बुलाया जाएगा उन सभी को राज्य या केंद्रीय राजपत्रित चिकित्सालय में असिस्टेंट सर्जन के पद से नीचे न हो, यानी सिविल सर्जन के आपको मेडिकल सर्टिफिकेट या फिटनेस सर्टिफिकेट लाना होगा। आप आवेदन कर सकते हैं जाकर। ऐसी जानकारी जानने के लिए
चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।